फ्रेंड नमस्कार। बरसात का मौसम चल रहा है और बच्चे तो बच्चे ही होते हैं। हम उनको खेलने से मना नहीं कर पाएंगे और ना भीगने से मना कर पाते। स्कूल में, कॉलेज में, रोड पे बरसात में छत के नीचे जो पनारा पाइप से पानी गिर रहा है उसमें जो है वो भीग ही जाते हैं। क्या चीज़ों से जब तक बच्चा भीगता है तब तक तो उसे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सारी मुसीबत जो है घर वालों के सर पे आती है। जब बच्चे को रात में अचानक नाक जाम हो जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, सर्दी जुकाम बुखार खांसी जैसी समस्या आती है। अगर जो बच्चा बहुत सीरियस है, सांस लेने में दिक्कत है, तो किसी रजिस्टर्ड हॉस्पिटल में तुरंत उसे एडमिट कराएं। और अगर जो नॉर्मल सर्दी जुकाम बुखार खांसी हो रहा है तो सिर्फ और सिर्फ किसी रजिस्टर्ड होम्योपैथिक चिकित्सक के परामर्श के अनुसार रस्टक्स का प्रयोग करें। जय हिंद, जय भारत।